ओम श्री गणेशाय नमः। ओम श्री गणेश। बंधुओं, गुड़, सौंठ, घी, काली मिर्च। गुड़, घी, सौंठ, काली मिर्च, इन चारों को मिला करके एक पात्र में रख लें। प्रातःकाल 2 चम्मच खाली पेट का प्रयोग करें। खांसी, खुर्रा, जुकाम आदि में ये लाभप्रद है। प्रयोग जरूर करें और जीवन का आनंद लें।